और शुरू करते हैं आज के मुख्य विषय पर चर्चा। गुरुजी, आज के इस अंक में हम बात करेंगे खांसी का एक ऐसा बिगड़ा हुआ रूप जो कि सामान्य तौर पर ठीक होना बहुत मुश्किल होता है, जिसे कहते हैं पुरानी खांसी। पुरानी खांसी का सीधा सीधा अर्थ है कि ऐसी खांसी का एक ऐसा रोग जो कई प्रयत्नों के बाद भी ठीक ना हो और दिन पर दिन वो बिगड़ता ही जाए। तो पुरानी खांसी के लक्षण क्या होते हैं, इसका बिगड़ा हुआ रूप कैसा होता है, नुकसान क्या क्या है? देखिए, जब आपका पेट ठीक नहीं है जी। और दवाइयाँ आप खा रहे हो, उससे रोग दबा रहे, रोग कट नहीं रहा। अब वो रोग दिन प्रतिदिन बढ़ेगा, घटेगा नहीं। जब सांस की नाली में, फेफड़ों में बलगम सूख जाए तो खांसी फिर दिन रात खूब चलती है और यहाँ तक कि रोगी का सांस भी फूल जाता है खांसते खांसते। और ये चिकनाहट, छनावाटा, चीनी, धुली दालें, छिली सब्जियों से रोग दिन दुगने रात चौगुनी बढ़ता है। क्योंकि रोगों को समाप्त करने के लिए जितनी सब्जी हैं नरम छिलके वाली, जितने अनाज हैं नरम छिलके वाले, जितनी दालें हैं नरम छिलके वाली, इस छिलके के अंदर ही इसको खत्म करने के गुण है। जब इसको निकाल के फेंक दिया, अंदर गिर लियो, कुछ नहीं करेगी। अब खांसी चाहे आपकी कितनी पुरानी से पुरानी है, कितनी भयंकर से भयंकर है, इसके लिए हमें 50 ग्राम अदरक का रस, 20 ग्राम सफ़ेद बादशाह के पत्ते, 20 ग्राम मुलट्ठी, 20 ग्राम कटहरी, ये सारी चीज़ें कूट के पीस के पाउडर बना लें और इसको अदरक के रस में मिला करके फिर इसमें शहद मिला दें। शहद मिला करके 5-5 ग्राम की इसकी गोली बना लें। एक गोली सुबह खाली पेट, एक दोपहर को खाना खाने के बाद, एक रात को खाना खाने के बाद इसको चूसना है। अपनी चाहे 20 साल पुरानी खांसी है, 1 महीने में खांसी हमेशा के लिए समाप्त हो जाती है। ये खुराक आपकी हफ्ता चले, 10 दिन चले। जब इतनी खुराक देखा कि 2 दिन की रहेगी, फिर दोबारा तैयार कर लो। ये नहीं है कि आपने एक ही बार तैयार करके रख ली महीने भर की, तो इसमें फिर आपको कीड़े भी पड़ सकते हैं। क्योंकि मठास पे मक्खियाँ भन बनाती हैं और मक्खी जहाँ भी अंडा दे देगी वहाँ तो कीड़ा पड़ेगा पड़ेगा। अब इसमें सबसे बड़ी देन है कि जब आपने गोलियाँ बनाई हैं तो उसको धूप में नहीं सुखाना, छाया में सुखाना। क्योंकि धूप में शहद पिघलता है और छाया में शहद जमता है। अदरक का पानी तो सारी दवाइयाँ चूस लेंगी, शहद मिला के ही इसकी गोली बनाई जाएगी। और शहद भी इतना ही डालना, उसमें ज़्यादा नहीं डालना, जिससे आप आसानी से गोली बना सकें। अब खान पान पर ध्यान देना कि आपने जो भी अनाज लेना है वो चोकर वाला लेना। इसमें गेहूँ नहीं लेनी। चना है, सोयाबीन है, मूंग है, मोठ है, मक्का है, बाजरा है, ये सारी चीज़ें अपनी इच्छा के अनुसार कम ज़्यादा भी ले सकते हैं।
सिंघाड़े इसमें यदि आपके सारे नाज मिला के आपके 5 किलो बनते हैं तो उसमें आधा किलो सिंघाड़े डालने, 50 ग्राम अजवाइन भून के और 100 ग्राम तेल भून के मिलाना। और इसका जो आटा वो ऐसा पिसाना जैसे नदी के किनारे का रेता होता, हाथ में लेके सरके, परंतु पहले सब चीज़ों को धो के सुखा के तभी जाके काम करना। अब जितनी आपको भूखा उतना आटा लेके सख्त गूंद के खुले पानी के अंदर रख दें। इतने में दाल सब्जी जो भी आपने बनानी उसको बनाएं। मिट्टी का बर्तन हो तो सोने पे सुहागन है तो पीतल का कलाईदार या तांबे का कलाईदार या स्टील का कलाई। अमोनियम के बर्तन में कोई चीज़ नहीं बनानी। कहीं आप कुकर में चीज़ें बनाना शुरू करते हैं दाल या सब्जी तो वो भी आपको नुकसान करेगी, क्योंकि अमोनियम हंडोना वगैरह इसमें बिल्कुल नहीं चलता, ये रोग को बढ़ावा देता है। और रोटी ताज़ी गर्म गर्म खानी है। रोटी के साथ 2 गिलास गर्म पानी, चाहे लहसुन प्याज अदरक का रस मिला के पिए, चाहे काला नमक काली मिर्च नींबू का रस मिला के पिए। उसका तरीका है कि 2-4 गिराई खाना खाया फिर 2 घुट पानी पिया। परंतु रोटी जब आपकी दाल सब्जी जो भी बनाई आपने तैयार हो गई है, जब भी इसको पकाना है तो दाल सब्जी में सिर्फ हल्दी सिंधा नमक या काला नमक डालना और कुछ नहीं डालना आपने। अब मसाला पीस के रखना आपने, सौंठ काली मिर्च पीपल दालचीनी बड़ी इलायची पीपल, ये सारी चीज़ें पीस के पाउडर बना के एक शीशे की बर्तन में रखना है, चाहे छोटा बर्तन है चाहे बड़ा। इसको प्लास्टिक में रखना, बस इतना ध्यान रखना। जब खाना खाने लगे तो इसका चुटकी भर उसमें डाल देना, दाल सब्जी जो भी बनाई। और जो लहसुन प्याज अदरक का आपने रस निकाल लिया उसका कचरा वो भी इसमें मिला दो। अब रोटी आपने ऐसे बनानी है जैसे बाजरे की रोटी होती है, मक्की की रोटी से पतली और गेहूं की रोटी से मोटी। जब रोटी अच्छी तरह पक जाए उसको थाली में डाल के दाल सब्जी जो बना दी वो डाल दे। 10 मिनट के बाद उसको मसलें। यदि सूप जैसी पीने को हो जाए तो बहुत ही बढ़िया, नहीं तो आप ग्राइयाँ भी खा सकते हैं इसकी। अब 2-4 ग्राई खाना खाया 2 घुट पानी पिया, फिर 2-4 ग्राई खाना खाया 2 घुट पानी पिया। पानी पीने में खाना खाने में पूरा 1 घंटे का समय लगा दें तो उससे आपको लाभ होगा। आपका रोग ऐसे समाप्त होगा जैसे कूड़े करकट के ढेर को माचिस की तिल्ली जला के समाप्त करती है। परंतु इसमें ध्यान रखना कि दिन का खाना 12 बजे से पहले पहले, रात्रि का खाना दिन नाश्ता होने से घंटा 1.5 घंटा पहले। दिन का खाना खाने के बाद दांतन कूड़ा करके 5 मिनट के लिए वज्रासन बैठें। फिर वज्रासन से उठ के 20 से 25 मिनट आप थोड़ा सा सैर कर लें। फिर आधे घंटे के लिए आप शवासन लेट जाएं। 5 मिनट के लिए बाईं साइड करवट लें, 3 मिनट के लिए दाईं साइड करवट लें। उसके बाद शवासन लेट के बाईं साइड को करवट लेकर उठेंगे। आपको ऐसे महसूस होगा जैसे आप 8 घंटे की निद्रा पूरी करके उठे, इतना शरीर में हल्कापन आएगा और आपका रोग दिन दुगने रातें चौगुनी घटेगा। 1 महीने में चाहे कितने साल पुरानी आपकी खांसी है समाप्त हो जाएगी। बिल्कुल।